Click on the bell icon to watch our latest videos. जैमिनी की कहानी मार्कंडेय पुराण से आती है। अच्छा। और कहते हैं कि जैमिनी ने अपने गुरु से सुना था, व्यास से स्टोरी सुना था, कुछ डाउट्स था उनके पास, तो वो व्यास को ढूंढने जाते हैं, बिकॉज तब तक व्यास संन्यास ले चुके हैं। अच्छा। तो कहते हैं कहाँ पे मिलेगा ये ज्ञान, तो वो जाते हैं मार्कंडेय ऋषि के पास। अच्छा। और मार्कंडेय ऋषि को चिरंजीवी माना जाता है, इमॉर्टल माना जाता है, लेकिन वो मौन व्रत लिए हुए हैं। तो फिर क्या करें? तो फिर उनको बताया जाता है कि 4 बर्ड्स आए थे जिन्होंने महाभारत को विटनेस किया था, तो जो भी डाउट होगा महाभारत में, इन 4 बर्ड्स के पास जाके इनसे पूछ लो। और ये 4 बर्ड्स की कहानी बहुत ही दिलचस्प है। कहते हैं कि जब महाभारत का युद्ध चालू था कुरुक्षेत्र में, तो एक तीर ऊपर गया था, ऊपर टुवर्ड्स द स्काई, और वहां पे एक बर्ड फ्लाई कर रही थी, उसको लग गया एंड दैट बर्ड डाइड। अभी वो गर्भवती थी उस समय। और उसके जो अंडे थे जो निकल आए, वो एक हाथी का जो बेल होता है उसके ऊपर गिर गया। तो ये 4 अंडे गॉट सेव्ड, बिकॉज़ बेल उनके ऊपर था और युद्ध चारों तरफ चालू था। तो इसके अंदर ये अंडे वो सेफ, और इनमें से वो जो बच्चे थे अंडे के अंदर, उनको युद्ध के बारे में सब कुछ पता चला। क्या युद्ध कारण क्या है, लोगों का एनिमिटी क्या था, लोगों के मन में क्या विचार थे, सब ज्ञान इनके पास था। उन्होंने लाइव विटनेस कर रहे थे। तो इनके पास जो भी डाउट है जैमिनी का, तो वो जाके पूछता है इन 4 पक्षियों से। अच्छा। और जैमिनी इज फेमस फॉर राइटिंग समथिंग कॉल्ड जैमिनी अश्वमेध पर्व। जो युद्ध के बाद जो अश्वमेध पर्व होता है, ये जैमिनी ने लिखी हुई है। ये बहुत महाकाव्य है अपने रूप में, युधिष्ठिर की अश्वमेध यज्ञ की। अच्छा। देवलोक विद देवदत्त पटनायक सीजन 2 अब एक किताब के रूप में। जब चाहो ऑन हो जाओ, एपिक ऑन चलाओ। डाउनलोड द एपिक ऑन ऐप।